प्यारे बच्चों, चॉकलेट खाना चाहते हो ना? तो जल्दी वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा चॉकलेट खाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो। टोनी चिड़िया कालू कौवे के पास जाती है और कालू कौवे से कहती है, अरे कालू कौवे, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। जल्दी मेरे साथ चलो। कालू कौवा कहता है, अरे टोनी, क्या हुआ है? ऐसी क्या बात हो गई जो तुम्हें मेरी मदद की ज़रूरत पड़ गई? टोनी कहती है, जल्दी चलो, मैं तुम्हें ये घर पर ही बताऊंगी। कालू कौवा टोनी चिड़िया के साथ उसके घर पर चला जाता है। टोनी चिड़िया कालू कौवे से कहती है, कालू, तुम यहाँ पर खड़े हो जाओ, मैं अभी आती हूँ। टोनी चिड़िया कालू कौवे को वहाँ पर खड़ा कर देती है जहाँ पर टोनी ने मज़े लेने के लिए बम लगाया हुआ था। थोड़ी देर में बम फट जाता है और कालू कौवे का मुंह काला हो जाता है। यह देखकर टोनी चिड़िया बहुत खुश होती है और कालू कौवा गुस्से में टोनी चिड़िया को कोसते हुए वहाँ से चला जाता है। टोनी चिड़िया कहती है, अरे वाह, बहुत मज़ा आ रहा है। कालू कौवे का मुंह काला देखकर तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। अब ऐसा करती हूँ, मैं कबूतर के पास जाती हूँ और उसके साथ ये शरारत करूँगी। टोनी चिड़िया कबूतर के पास जाती है और कबूतर से कहती है, कबूतर भैया, जल्दी मेरे साथ चलो, मुझे तुम्हारी मदद की बहुत ज़रूरत है। कबूतर कहता है, अरे क्या हुआ टोनी, तुम्हें मेरी मदद की क्या ज़रूरत पड़ गई? टोनी कहती है, कबूतर भैया, जल्दी चलो, मेरे साथ घर पर चलो, मैं तुम्हें सारी बात घर पर ही बताऊंगी। कबूतर और टोनी चिड़िया दोनों टोनी चिड़िया के घर पर चले जाते हैं। टोनी चिड़िया फिर से कबूतर से कहती है, कबूतर भैया, तुम यहाँ पर रुको, मैं अभी आती हूँ। और फिर से कबूतर को वहीं पर खड़ा कर दिया जहाँ पर टोनी ने बम रखा हुआ था। थोड़ी देर में बम फट जाता है और कबूतर का मुंह काला हो जाता है। कबूतर गुस्सा हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। टोनी चिड़िया, अरे वाह, बहुत मज़ा आया, बहुत ही मज़ा आ रहा है। मैंने तो कालू कौवे का मुंह भी काला कर दिया और कबूतर का मुंह भी काला कर दिया। मुझे और मज़े करने, मैं ऐसा करती हूँ, अब की बार चील के पास जाती हूँ। टोनी चिड़िया चील के पास जाती है और चील से कहती है, चील, जल्दी मेरे साथ चलो, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। चील कहता है, अरे टोनी, तुम्हें क्या हो गया है जो मुझे तुम्हारी मदद के लिए आना पड़ेगा? टोनी कहती है, जल्दी चलो, जल्दी चलो, मैं घर जाकर तुम्हें सारी बातें बता दूंगी। चील और टोनी दोनों टोनी के घर आ जाते हैं। चिड़िया फिर से चील को वहीं पर खड़ा कर देती है जहाँ पर उसने बम लगाया था, लेकिन चील को बम दिखाई दे जाता है। वह बम को टोनी की तरफ फेंक देता है और टोनी सोचती है कि थोड़ी देर में बम फटेगा और चील का मुंह भी काला होएगा, उसे बहुत मज़ा आएगा। लेकिन थोड़ी देर में बम फट जाता है और टोनी चिड़िया का मुंह काला हो जाता है। यह देखकर चील खुश हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। और इसीलिए कहते हैं कि जैसे को तैसा ही मिलता है।